कहीं से भी खुला नहीं है अभी कहीं से खुला नहीं है। ये मेरा फर्स्ट प्रोडक्ट है, फर्स्ट प्रोडक्ट है जो हम पेटीएम से शॉपिंग किए हैं फ्रेंड्स। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसको अभी हम ओपनिंग कर रहे हैं, आई मीन खोल रहे हैं प्रोडक्ट। ये पेटीएम से मांगा है, देखिए अब पता था। ये फ्रेंड्स, इसमें एक वायरलेस ईयरफोन हम ऑर्डर किए थे जो कि आ चुका है, और प्रोडक्ट खुलने के बाद दिखेगा क्या है अंदर में। तो जैसे कि ओपनिंग तो ये हो चुका है। अब इसके अंदर से ये निकला, डब्बा साइड में रखा गया है। ये कुछ बिल है जिसमें मेरा बिल वगैरह दिया हुआ है, जो लगा है वो नहीं, सब कुछ है इसमें, टोटल अमाउंट वगैरह 11 रुपये 0.02 पैसा। इसमें मेरा नेम वगैरह सब है। प्राइस इतना है, जीएसटी 18% है। अब टैक्सेस टोटल। ये मेरा है प्रोडक्ट, ये एक पैकेट में आया है, तो इसको मैं ओपनिंग कर रहा हूँ। ये ओपनिंग हो रहा है प्रोडक्ट। एक चार्जर भी होना चाहिए इसके अंदर और एक ईयरफोन होना चाहिए। रुकिए, तुरंत कैसे आ जाएगा? हाँ तो आने दीजिए, रुकिए। प्रोडक्ट खुल चुका है। अब ये देखने का देर है कि अंदर में वो प्रोडक्ट है कि नहीं। ग्लू है ना, क्या है? खुल गया। जब जैसे कि ये बहुत सबसे पहले दिखा एक USB की, जो कि USB केबल है। ये USB केबल तो चार्ज करने के लिए दिया गया है, और इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल गाइड है जो है चाइनीज। दिखाएंगे ना वहाँ पर। और जैसे कि पूरे निकालिए अंदर से निकालिए। तो बात कर। ये रहा मेन प्रोडक्ट, देखिए ये रहा मेन प्रोडक्ट जिसे मैंने ऑर्डर किया था, ब्लूटूथ ईयरफोन। अब मैं इसको कंट्रोल करके देखने वाला हूँ कि ये काम आता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पेटीएम में शॉपिंग करें तो कहीं कोई भी जगह से आप शॉपिंग करें तो प्रोडक्ट खोलने से पहले वीडियो ज़रूर बनाएं, यानी अगर कुछ गलत प्रोडक्ट भी निकल गया तो एक प्रूफ रहेगा कि हाँ ये गलत है या सही है।